हेलो गाइस, स्वागत है आपका लॉयन ऑटो हब में। मैं आपका दोस्त और होस्ट लॉयन। आज आपके सामने बहुत ही शानदार प्रोडक्ट लेकर आया हूं दोस्तों। ये है हमारा USB-C 20 वाट्स पावर अडॉप्टर, जो हमारा एप्पल का एक जेन्युइन एक्सेसरी है। जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, एप्पल हमारे को अपने बॉक्स के साथ में ना ही कोई चार्जर देता है, ना ही कोई अडॉप्टर देता है दोस्तों। एज एन एक्सेसरी हमें उसे बाहर से परचेज करना पड़ता है अलग से, चाहे वो iPhone XR हो, iPhone 11 हो, 12 हो, 13 हो या 13 Pro Max हो। कोई भी बॉक्स में हमें एडॉप्टर देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। मैंने इसे 1690 में परचेज किया है दोस्तों। बॉक्स पे जो प्राइसिंग मेंशन है वो 1900 की मेंशन है। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके इसे बाई कर सकते हैं। पीछे कुछ इसकी QR कोड की जानकारी दी गई है दोस्तों। आइए हम इसे अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि प्रोडक्ट जेन्युइन है। मैं आगे इसको वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर ये प्रोडक्ट जेन्युइन है कि नहीं, तो इसकी जेन्युइनिटी कैसे चेक करनी होती है। तो आइए दोस्तों इसे निकाल के देख लेते हैं। जैसे हम इसे निकाल के देखते हैं तो शुरुआत में हमें एक अडाप्टर देखने को मिल जाता है। इसके साथ में दोस्तों कुछ पेपर वर्क आता है। पेपर वर्क में इसके कुछ फीचर्स लिखे रहते हैं, पावर आउटपुट, रेंज आउटपुट लिखी रहती है वगैरह वगैरह। और इसके साथ में हमें वारंटी कैसे क्लेम करना है और वारंटी डिटेल्स लिखी रहती है दोस्तों। एडॉप्टर को मैं उठा के देख लेता हूँ तो काफ़ी स्मूथ फिनिश में आता है, मैट फिनिश में। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। USB-C पोर्ट आता है इसमें, जो हमारी लाइटनिंग केबल के साथ कनेक्ट होता है। देखने में दोस्तों क्वालिटी बहुत ही अच्छी लग रही है इसकी। हैवी बिल्ड में आता है, हैवी भी है। एज अ मटेरियल, एज अ प्राइसिंग आप इसको जानते हैं, 1900 इसकी प्राइसिंग है दोस्तों। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा आप किसी सेल से इसे खरीदें, क्योंकि वो वहाँ सस्ता पड़ जाता है। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। आइए दोस्तों इसको हम अपना अडॉप्टर को रख देते हैं। बाकी मैं आपको कुछ और जानकारी देता हूँ इसके बारे में। इसका लुक बहुत ही क्लीन और शार्प है। इसकी बिल्ड बहुत ही हैवी है दोस्तों। इसका मैट फिनिश बहुत ही अच्छा है। एज अ फाइनल ये प्रोडक्ट बहुत ही शानदार है दोस्तों। हमें अपना एप्पल का चार्जर इसलिए यूज़ करना होता है। कई लोग, कई यूट्यूबर्स आपको गुमराह करते हैं। वो बताते हैं कि एप्पल का चार्जर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, अडॉप्टर कोई भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। पर एज अ कंपनी वो यही रिकमेंड करती है कि आप इसको कंपनी फिटेड यूज़ कीजिए, कंपनी का चार्जर यूज़ कीजिए, क्योंकि जो इसकी पावर आउटपुट रेटिंग्स होती हैं वो हमारे फ़ोन को सिक्योर रखती है, वोल्टेज फ्लक्चुएशन से बचाती है और एक एडुकेट अमाउंट ऑफ वोल्टेज देती है, जो हमारी बैटरी लाइफ को मेंटेन रखती है। तो दोस्तों मैं अब आपको इसके बारे में बताऊंगा कि इसकी जेन्युइनिटी कैसे चेक की जाए, क्योंकि मार्केट में बहुत ही फेक प्रोडक्ट्स आ रहे हैं एप्पल की एक्सेसरीज के नाम पे। तो आइए दोस्तों इसकी जेन्युइनिटी चेक करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है कि नहीं। तो इसको हम कैसे पहचाने कि ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है कि नहीं, क्योंकि मार्केट में जैसा कि आप लोग जानते हैं, ग्रे मार्केट से आने वाले सारे प्रोडक्ट्स फेक रहते हैं और उसमें आपको पता लगाना पाना बहुत मुश्किल होता है दोस्तों। इसमें कुछ मेजर ध्यान देने वाली बातें हैं। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं क्या ध्यान देने वाली बातें हैं। जैसा कि आप दोस्तों देख सकते हैं, इसमें नीचे की तरफ मेंशन रहता है कि ईयर ऑफ इंपोर्ट, और जो कंपनी लिखी रहती है कि 1 एप्पल पार्क वे, और साइड में जो USA लिखा रहता है आप देख सकते हैं दोस्तों। USA के बगल में एक कॉपीराइट का ऑप्शन दिया है। अगर वो कॉपीराइट की जगह ट्रेडमार्क का ऑप्शन दिया रहता है तो दोस्तों अगर वहाँ ट्रेडमार्क लिखा है तो दोस्तों वो फेक प्रोडक्ट है। जो जेन्युइन प्रोडक्ट है उसकी यही पहचान है कि वहाँ पर कॉपीराइट लिखा रहना चाहिए, और इसके साथ में जो स्टिकरिंग दी गई वो बहुत ही क्लीन होनी चाहिए। सेकेंड मेजर चीज़ जो दोस्तों इसके अंदर है गौर करने वाली, वो है हमारा एडॉप्टर। एडॉप्टर के ऊपर दोनों साइड में देख सकते हैं आप, हॉलो होल बना हुआ है। ये इसकी पहचान है कि ये जेन्युइन है कि नहीं। अगर वो हॉलो होल बना है तो जेन्युइन है, अगर वो प्लेन है तो दोस्तों वो एक फेक प्रोडक्ट है दोस्तों। यही कुछ चीज़ें हैं जो मेजर जो हमें बताती हैं कि हमारा प्रोडक्ट जेन्युइन है कि नहीं। क्योंकि दोस्तों इस प्राइस रेंज में 1900 के एडॉप्टर में कुछ बहुत ही ग्रे मार्केट की फेक कंपनीज हैं जो सिर्फ अपना फेक प्रोडक्ट सप्लाई करती हैं और बहुत ही धड़ल्ले से बिकता है मार्केट में। तो दोस्तों आप सतर्क रहिए, जेन्युइन चीज़ खरीदिए। अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, हमारी वीडियो को सब्सक्राइब। दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही शानदार वीडियोस एप्पल और एप्पल की एक्सेसरीज के ऊपर लाते रहते हैं दोस्तों। आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।